Hello friends, welcome to JV Knowledge Point. Today we learn nature of economics. तो नेचर ऑफ इकोनॉमिक्स में जनरली ये डिस्कस करते हैं हम कि इकोनॉमिक्स साइंस है, आर्ट है या दोनों है, और अगर इकोनॉमिक्स साइंस है तो वो पॉजिटिव साइंस है या नॉर्मेटिव साइंस है या दोनों है. मेनली ये डिस्कस किया जाता है नेचर ऑफ इकोनॉमिक्स में. चलो स्टार्ट करते हैं. तो इकोनॉमिक्स एज ए साइंस और आर्ट ये जानने से पहले सबसे पहले हम साइंस और आर्ट को इंडिविजुअली डिस्कस करते हैं, क्योंकि जब साइंस और आर्ट ही नहीं पता होगा तो उसको इकोनॉमिक्स से लिंक कैसे करेंगे. साइंस पढ़ते हैं. साइंस एक सिस्टमेटिकली स्टडी है फैक्ट्स एंड फिगर्स की, जो कि रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करता है किसके बीच में, कॉज एंड इफेक्ट के बीच में. तो डिफाइन कैसे करेंगे साइंस को. साइंस इज ए सिस्टमेटिकली स्टडी ऑफ फैक्ट्स एंड फिगर्स विच इस्टेब्लिश रिलेशनशिप बिटवीन कॉज एंड इफेक्ट. फॉर एग्जाम्पल लेते हैं एक कि मेरे हाथ में एक बॉल है और उस बॉल को मैं जैसे ही छोड़ता हूँ बॉल को, तो वो बॉल नीचे की साइड गिरती है. तो यहाँ पे कॉज एंड इफेक्ट क्या होगा. यहाँ पे इफेक्ट तो हो रहा है, बॉल गिर रही है, और कॉज क्या होगा, ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स. तो ये एक साइंस है. तो साइंस के कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि हम पढ़ते हैं. फर्स्ट है, इट इज़ ए सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज विच स्टडीज द रिलेशनशिप बिटवीन कॉज एंड इफेक्ट. ये मैंने आपको बताया कि साइंस है जो रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करता है कॉज एंड इफेक्ट के बीच में. एग्जाम्पल अपन ने लिया बॉल का. सेकंड है, इट इज़ कैपेबल ऑफ मेजरमेंट. साइंस कैपेबल है, किसी भी चीज़ को मेजर कर सकती है साइंस. थर्ड, इट हैज़ इट्स ओन मैथोलॉजिकल अपेरचर्स. साइंस के बहुत सारे खुद के मेथड्स हैं, जिस मेथड्स को फॉलो करके हम किसी भी प्रिंसिपल्स या वगैरह बहुत सारी चीज़ों को डिराइव कर सकते हैं. साइंस हैज़ द एबिलिटी टू फोरकास्ट. साइंस के पास ये एबिलिटी है कि वो फोरकास्ट कर सकता है. फोरकास्ट मीन्स वो फ्यूचर में होने वाली चीज़ें प्रेजेंट में उसके बारे में अंदाज़ा लगा सकता है कि फ्यूचर में क्या होने वाला है. तो अब इकोनॉमिक्स एज ए साइंस, इकोनॉमिक्स साइंस है नहीं, ये जानते हैं. इकोनॉमिक्स के बहुत सारे फीचर्स ऐसे हैं जो साइंस से मैच होते हैं, जिसकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि इकोनॉमिक्स साइंस है. और इकोनॉमिक्स की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है पढ़ते हैं. इकोनॉमिक्स भी साइंस की तरह रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करता है कॉज एंड इफेक्ट के बीच में, पर वो इकोनॉमिक फिनोमिना के कॉज एंड इफेक्ट के रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करता है. फॉर एग्जाम्पल लॉ ऑफ डिमांड. लॉ ऑफ डिमांड में अपन करते हैं, किसी भी कमोडिटी की अगर प्राइस कम होती है तो उसकी डिमांड मार्केट में बढ़ जाती है. तो इसमें इफेक्ट एंड कॉज क्या हुआ, प्राइस कम होना ये कारण है, कॉज है, और डिमांड का बढ़ जाना ये इफेक्ट है. तो इकोनॉमिक्स की ये करेक्टरिस्टिक साइंस से मिलती है. सेकंड, इट इज़ कैपेबल ऑफ बीइंग मेजर्ड, द मेजरमेंट इन टर्म्स ऑफ मनी. इकोनॉमिक्स भी कैपेबल है मेजरमेंट करने के लिए, और वो मनी की टर्म्स में मेजर करता है. थर्ड, इट हैज़ इट्स ओन मेथोडोलॉजी ऑफ स्टडी. इकोनॉमिक्स के खुद के मेथोडोलॉजी है स्टडी की, जो कि इंडक्शन और डिडक्शन है. अब इंडक्शन क्या होता है, इंडक्शन मीन्स पर्टिकुलर टू जनरल. पर्टिकुलर को देख के जनरल का जजमेंट दे देना, ये होता है इंडक्शन. एग्जाम्पल लेते हैं. फॉर एग्जाम्पल एक क्लास है जिसमें 25 स्टूडेंट्स हैं. तो 25 स्टूडेंट में से हम एक स्टूडेंट का एग्ज़ाम लेते हैं और उसको जज करते हैं कि डफर है, और फिर हम पूरी क्लास का जजमेंट देते थे. उन 24 स्टूडेंट्स का भी जजमेंट देते थे कि ये डफर है तो वो भी डफर ही होंगे. तो ये होता है इंडक्शन. और डिडक्शन क्या होता है, उसका अपोजिट, जनरल टू पर्टिकुलर, कि जनरल को देख के एक पर्टिकुलर का जजमेंट देना. जैसे 25 स्टूडेंट क्लास में, हमने 24 का एग्ज़ाम लिया, 24 के सब स्टूडेंट्स 24 के 24 फेल हो जाते हैं, तो हम ये भी सोचते हैं कि वो एक स्टूडेंट भी डफर ही होगा. तो जनरल को देख के पर्टिकुलर का जजमेंट दे दिया, ये होता है डिडक्शन. ये दो हैं जिसमें इकोनॉमिक्स की मेथडोलॉजी है जो इकोनॉमिक्स में आती है. और इकोनॉमिक्स भी फोरकास्ट कर सकता है. इट फोरकास्ट द फ्यूचर मार्केट कंडीशन विद द हेल्प ऑफ वेरियस स्टैटिस्टिकल एंड नॉन स्टैटिकल टूल्स. तो ये सब कैरेक्टरिस्टिक साइंस की भी थी, इकोनॉमिक्स की भी है, तो हम कह सकते हैं कि इकोनॉमिक्स साइंस है. बट ये हम नहीं कह सकते कि इकोनॉमिक्स परफेक्ट साइंस है.
इसके भी बहुत सारे कारण हैं। जैसे इकोनॉमिक्स जो होते हैं उनके सेम ओपिनियन नहीं होते हैं, एक पर्टिकुलर इवेंट को लेके सेम ओपिनियन नहीं होते हैं, बहुत से लोग होते हैं, सबके अलग अलग ओपिनियन होते हैं। और सेकंड है इकोनॉमिक्स डील्स विद इकोनॉमिक बिहेवियर ऑफ मैन। इकोनॉमिक्स जो है वो ह्यूमन बिहेवियर से डील करता है और जो कि चेंजेबल होता है, पर ये सब चीज़ें साइंस में नहीं होती, ये सिर्फ इकोनॉमिक्स में होती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि साइंस इकोनॉमिक्स जो है वो परफेक्ट साइंस नहीं है। और बहुत सारे कारण हैं, ये मेनली कारण थे तो मैंने आपको बताया। अब ये जानते हैं कि इकोनॉमिक्स पॉजिटिव साइंस है या इकोनॉमिक्स नॉर्मेटिव साइंस है। सबसे पहले ये जानते हैं कि पॉजिटिव साइंस क्या होता है और नॉर्मेटिव साइंस क्या होता है। पॉजिटिव साइंस क्या होता है, इसके भी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, पढ़ते हैं। कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। अब कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप क्या है, वही फॉर एग्जांपल लॉ ऑफ डिमांड, ये भी एक पॉजिटिव साइंस है। ये क्या बताता है कि ऐसा है और इसका रिजल्ट ऐसा होगा। सेकंड, नो वैल्यू जजमेंट। पॉजिटिव साइंस जो है वो अपन को सजेशंस नहीं देता कि ऐसा करना चाहिए, वो सिर्फ जो है वो बताता है। थर्ड, व्हाट इज। पॉजिटिव साइंस यही बताता है व्हाट इज, इट टेल्स यू व्हाट इज। फॉर एग्जाम्पल, इन 100 रुपीज 10 kg ऑफ स्टफ सोल्ड। हम ये कहते हैं कि 100 रुपये में 10 किलो माल बिका, तो ये सिर्फ नॉलेज देता है। पॉजिटिव साइंस सिर्फ बताता है कि ये हुआ, ऐसा है, ऐसा होगा, बस। स्टेट्स फैक्ट। फिफ्थ, दैट डिस्क्रिप्टिव इन नेचर। पॉजिटिव साइंस सजेशन नहीं देता है, इट ओनली डिस्क्राइब व्हाट इज, ये सिर्फ ये बताता है कि क्या है। अब नॉर्मेटिव साइंस की तरफ पढ़ते हैं। नॉर्मेटिव साइंस क्या होता है, नॉर्मेटिव साइंस है वैल्यू जजमेंट्स, ये सजेशंस देता है, हमको ऐसा करना चाहिए, व्हाट आउट टू बी, हमें क्या करना चाहिए, ये सब बताता है नॉर्मेटिव साइंस। वेलफेयर प्रिपोजिशन के लिए, इट गिव्स सजेशन देयरफॉर इट वर्क्स फॉर वेलफेयर। फोर्थ, प्रिस्क्रिप्टिव इन नेचर, इट प्रिस्क्राइब्स दैट, ये प्रिस्क्राइब करता है ऐसा करना चाहिए। और पॉजिटिव साइंस हमें डिस्क्रिप्टिव इन नेचर था, वो सिर्फ हमें बताता था कि क्या है, और ये बताता है ऐसा करना चाहिए। तो डिफरेंस है ना, दोनों है। एक एग्जांपल लेते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा। एक स्टूडेंट है जो 99% मार्क्स लाता है, ठीक है। तो एक स्टूडेंट 99% मार्क्स लाया, ये सिर्फ नॉलेज है, इंफॉर्मेशन दी, ये है पॉजिटिव साइंस। अब हम जब ये कहते हैं कि जब दूसरे स्टूडेंट्स भी मेहनत करेंगे, रोज पढ़ेंगे और कंसंट्रेशन के साथ पढ़ेंगे, तो वो भी 99% मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं। तो ये मैंने क्या किया, सजेशन दिया। ये नॉर्मेटिव साइंस है। नॉर्मेटिव साइंस सजेशन देता है कि क्या करना चाहिए। तो इन कंक्लूजन वी कैन से दैट इकोनॉमिक्स मे बी ट्रीटेड एज प्योर एंड पॉजिटिव इकोनॉमिक्स, बट एज अ टूल ऑफ प्रैक्टिकल एप्लीकेशन इट मस्ट हैव सम नॉर्मेटिव गोल्स इन व्यू। मतलब क्या हुआ इसका, कि इकोनॉमिक्स जो है वो प्योर एंड पॉजिटिव साइंस है, बट जब नॉर्मेटिव की बात करते हैं तो नॉर्मेटिव भी है ना, जैसे ऐसा करना चाहिए ये सब बताता है, पर ये एप्लीकेशन में, अप्लाई में हमेशा नहीं पूरा सक्सेसफुल हो पाता। जैसे महंगाई है, इन्फ्लेशन, तो इसके लिए गवर्नमेंट बहुत सारी पॉलिसीज़ बनाती है कि हम महंगाई कम करें, पर उनमें से कुछ पॉलिसीज़ जो है वो सक्सेस जाती है, कुछ नहीं जाती। इसलिए अपन ये कह सकते हैं कि इकोनॉमिक्स पॉजिटिव साइंस और नॉर्मेटिव साइंस दोनों है, पर पॉजिटिव तो ज़्यादा है, नॉर्मेटिव है लेकिन वो हर बार सक्सेसफुल उसके है ना, जो भी बनाते हैं पॉलिसीज वगैरह, नहीं जाते हैं। ये तो हमने साइंस का पोर्शन ख़त्म किया। अब हम आर्ट की तरफ बढ़ते हैं कि आर्ट क्या होता है। तो आर्ट को हम नॉर्मल वे में डिफाइन कर सकते हैं, द बेस्ट वे टू परफॉर्म एनी वर्क इज आर्ट। किसी भी काम को बेस्ट वे, बेस्ट तरीके से करना आर्ट है। और टेक्निकल जो बुक्स में डेफिनेशन मिल जाएगी आपको, एन आर्ट इज ए सिस्टम ऑफ रूल्स फॉर द अटेनमेंट ऑफ ए गिवन एंड। आर्ट जो है वो एक सिस्टम ऑफ रूल्स है, रूल्स होते हैं, उनका एक सिस्टम बनाया हुआ है जिनको फॉलो करके हम अपने गिवन एंड, अपने ऑब्जेक्टिव को अटेन कर सकते हैं, उसको अचीव कर सकते हैं। ये आर्ट है। आर्ट के दो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, एप्लीकेशन एंड प्रैक्टिस ऑफ नॉलेज।
आर्ट हमें कैसे करना है, कैसे अप्लाई करना है वो सिखाता है। और प्रैक्टिस ऑफ नॉलेज, आर्ट कैसे आएगी, जब आप प्रैक्टिस करोगे तभी आप किसी काम को बेस्ट वे में कर पाओगे। तो ये प्रैक्टिस ऑफ नॉलेज है। तो अब इकोनॉमिक्स आर्ट कैसे ये पढ़ते हैं, इकोनॉमिक एज ए आर्ट। इकोनॉमिक्स के भी फीचर्स हैं जो आर्ट की तरह हैं। इकोनॉमिक्स हैज़ द फीचर्स ऑफ एन आर्ट आल्सो। Its various branches, consumption, production, and public finance, etc., provide practical solutions to various economic problems. It helps in solving various economic problems which we face in our day-to-day life. Economics के फीचर्स बहुत आर्ट जैसे हैं, क्योंकि इकोनॉमिक्स की बहुत सी ऐसी ब्रांचेस है, कंजप्शन, प्रोडक्शन और पब्लिक फाइनेंस एक्सेट्रा, जो कि प्रैक्टिकल सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाती है इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को। तो ये हेल्प करता है इकोनॉमिक प्रॉब्लम को सॉल्व करने में, जो कि डे टू डे एक्टिविटीज़ वगैरह में बिजनेस डील करता है। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि इकोनॉमिक्स आर्ट भी है। तो इन कंक्लूजन, और आपको एक डिफरेंस भी बता दूं कि साइंस और आर्ट में मेनली क्या डिफरेंस पड़ा अपन ने, कि साइंस टीचिस अस टू नो वेयर एज आर्ट टीचिस अस टू डू। साइंस हमको ये बताता है कि नॉलेज देता है कि क्या है, और आर्ट हमको बताता है कि कैसे करना है। और सेकंड, साइंस विच इज़ थ्योरेटिकल, आर्ट इज़ प्रैक्टिकल। तो इन कंक्लूजन क्या निकला ये इस आज की बात का, कि इकोनॉमिक्स इज़ बोथ साइंस एंड आर्ट। इकोनॉमिक्स साइंस भी है और आर्ट भी है। साइंस मेथडोलॉजी में और आर्ट एप्लीकेशन में। It is science in its methodology and art in its application. For example, एक एग्जाम्पल लेते हैं कि स्टडी ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम। अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम के बारे में स्टडी करना साइंस है, लेकिन उसको अनएम्प्लॉयमेंट को कम करने के लिए, बेरोजगारी को कम करने के लिए पॉलिसीज वगैरह बनाना, एक्शंस लेना, ये आर्ट है। क्योंकि साइंस ने हमें ये बता दिया कि भाई अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम है, पर अब आर्ट हमें ये सिखाएगा कि उसको दूर कैसे करें कि हम उसको कम कर सकें। ये आर्ट सिखाता है। तो अपन कह सकते हैं कि साइंस रिक्वायर्स आर्ट एंड आर्ट रिक्वायर्स साइंस, ईच बीइंग कॉम्प्लीमेंट्री टू द अदर। दोनों की ज़रूरत है, दोनों एक दूसरे से जुड़े हैं, और दोनों की ज़रूरत पड़ती है एक अच्छे बिजनेस को रन करने के लिए। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करें, और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you.